सेकंड। गाइस आज आप लोग को हम देने वाले मीम्स, जो मीम को यूज करके छोटे क्रिएटर का वीडियो बहुत ही ट्रेंडिंग में आ सकता है। तो सभी छोटे क्रिएटर खुश हो जाओ, क्योंकि ये मीम यूज करके आपका वीडियो भी वायरल होने का चांस रहेगा। तो इस मीम्स को सेव कर लेना और वीडियो को दबा के शेयर कर लेना। 1 सेकंड। प्यारी समझ गई। भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप? बैगन। मुझे अपने घर जाना है।